સિંગણપુર પોલીસને મળી સફળતા સિંગણપુરની મહિલાની પજવણી કરતાં નકલી સીઆઈડી ઇન્સ્પેક્ટરે પકડાયો પાટણ ખાતે પોલીસે નકલી સીઆઈડી અધિકારી બની ફરતા તરુણ ભટ્ટને ઝડપી પાડ્યો સુરતની મહિલા જ્યાં જતી ત્યાંના ફોટો મોકલતો હોય રેકી કરતા શખ્સને દબોચ્યો તપાસ કરતાં સાચી હકીકત સામે આવી અલથાણ એટલાન્ટા શોપિંગમાં કોન્ફિડેન્શિયલ ઇન્વેસ્ટિગેશન એન્ડ ડિટેક્ટિવ એજન્સી દ્વારા આ જાસૂસી કરવામાં આવતી હતી આ સેન્ટર ચલાવતા અજય રાય કામ કામ માટે કરતો હતો એક લેખી આ મહિલાનો પીછો કરી ફોટો પાડવાનું કામ સોંપ્યું હતું બીજી બાજુ જાસૂસી એજન્સીના સંચાલક અજય રાય અને ઝડપાયેલા મયુર સોનવણેને પણ આરોપી બનાવ્યો હતો તરુણ ભટ્ટ સામે અગાઉ પણ અનેક ગુનાઓ નોંધી ચુકાયા છે सर मैं एक सिंगल मदर हूँ और मेरे दो बच्चों को लेकर नौ साल से डाइवोर्स हुई हूँ और यहाँ रह रही हूँ सूरत में मुझे मैरिज के पर्पज व्हाट्सएप से एक प्रस्ताव आया था मैरिज के लिए कि आप मेरे साथ मैरिज करिए ऐसे मैं एक प्या... पॉलिटिशियन मेकर हूँ और मैं फाइनेंस का बिजनेस करता हूँ मेरी अच्छी खासी इनकम है अच्छी खासी प्रॉपर्टी ऐसी लालच दे उन्होंने मेरे साथ बातचीत की और अगर मैं बातचीत नहीं करती थी तो मेरे घर पे पुलिस भेजते थे सौ नंबर से कि तात्कालिक जाइए आप वहां से वो फोन चालू करिए ऐसे वैसे मेरे बच्चों की ऑफिस पे मेरा बेड़ा बड़ा बेटा बाईस साल का है वो सूरत में जॉब ही करता है हीरे में वहां भी उसने पुलिस भिजवाई मेरे सगो के यहाँ पुलिस भराई और गांधीनगर से राठौड़ बोलता हूँ पीएम राठौड़ करके और ऐसे करके सारे अलग अलग नेताओं के नाम लेके वो तो सबको डराता है और धमकाता है कि अगर आपने शादी नहीं की मेरे साथ तो मैं आपके सगो का ये कर दूंगा मेरा भाई और मेरे भाभी लंदन रहते उनका वीजा कैंसल कराऊंगा ड्रग के केस में फंसाऊंगा यहाँ तक की सारी धमकियां उसने मुझे दी है ये आदमी कौन है और कौन देखी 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 है और आपके में कब आया कितने, कितने ये का नाम है तरुण ब्रह्म पाटन का रहवासी है और तीन जुलाई से वो मेरे कॉन्टैक्ट में आया है तब से लगन के मैरिज के पर्पज ही वो मेरे कॉन्टैक्ट में आया था और तब से लगातार डेढ़ महीने तक जबरदस्ती मेरे साथ शादी करने के लिए ये सब इसने किया है अगर शादी की ना बोलती हूँ तो वो मेरे भाई भाभी का वीजा कैंसिल करवा देगी ड्रग्स केस में फंसाएंगे ऐसा बोल रहे हैं मुझे सी आई डी का भी मैटर होती है सीआईडी मतलब वो अलग अलग नाम से क्राइम से मैं ऐसे बात कर रहा हूँ तो आपके घर पे तुरंत अभी पुलिस आएगी आपको फंसाया जाएगा आप मेरे फोन मत बंद कीजिए बस फोन चौबीस घंटे चालू रखिए ऐसे मेरे साथ